अस्सलाम वालेकुम। आज हम कैरेट केक बना रहे हैं अपनी एक बहन की फरमाइश पर। कैरेट केक बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। मैदा 2½ कप, गाजर 3 कप, अंडे 4 अदद, कुकिंग ऑयल 1½ कप, चीनी 1½ कप, ब्राउन शुगर 1/2 कप, बेकिंग सोडा 1 टीस्पून, बेकिंग पाउडर 1¼ टीस्पून, cinnamon पाउडर 1/4 टीस्पून, नटमेग पाउडर 1/2 टीस्पून, लौंग का पाउडर 1/8 टीस्पून, नमक 1/2 टीस्पून, अखरोट 4 टेबलस्पून। सबसे पहले हमने एक चॉपर लेना है। चॉपर में हम चीनी डालेंगे 1½ कप, ब्राउन शुगर डालेंगे 1/2 कप, अंडे डालेंगे 4 अदद। अब हमने इनको मिक्स करना है 20 सेकंड के लिए। ट्वेंटी सेकंड के लिए हमने इनको मिक्स कर लिया है। अब हमने चॉपर को चला देना है और साथ ही थोड़ा थोड़ा कुकिंग ऑयल डालते जाना है। ट्वेंटी सेकंड हमने इसको चला लिया है। अब हमने इनको एक बॉल में निकाल लेना है। अब हमने ये सारा मिक्सचर जो है ये एक बॉल में निकाल लेना है। अब हमने मिक्सचर के अंदर मैदा डालना है 2½ कप। मैदे को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हमने कैरेट डाल देनी है 3 कप। कैरेट को भी हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। गाजरों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब हमने इसमें बेकिंग सोडा डालना है 1 टीस्पून और बेकिंग पाउडर डालना है 1 टीस्पून। नमक डालेंगे ½ टीस्पून। नटमेग पाउडर डालेंगे ½ टीस्पून।
क्लोव पाउडर डालेंगे 1/8 टीस्पून। सिनेमन पाउडर डालेंगे 1/2 टीस्पून। अब हमने ये सारा कुछ अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हमने अखरोट डाल देने हैं 4-5 टेबल स्पून छोटे छोटे क्रश करके, और इनको भी हमने मिक्स कर देना है। अब मिक्सचर हमारा जो है ये रेडी है। अब हमने एक बेकिंग ट्रे लेनी है, उसके अंदर हमने पार्चमेंट पेपर बिछा देना है और हमने थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लेकर वो पार्चमेंट पेपर पे लगा देना है। और सारा मिक्सर जो है ये हमने इसके अंदर डाल देना है। ओवन को हमने 350 डिग्री पर प्री हीट कर लिया है। अब हमने इसको बेक करना है 55 मिनट से लेकर 1 घंटे तक। आधे घंटे के बाद हमने ट्रे की साइड जो है ये चेंज कर देनी है, थोड़ा सा इसको घुमा देना है। अब हमने फ्रॉस्टिंग बनानी है। फ्रॉस्टिंग बनाने के लिए हमें इन चीज़ों की ज़रूरत है। 1 1/4 कप शुगर पाउडर, क्रीम चीज़ 2 पैकेट, मक्खन 1 स्टिक, वनीला एक्सट्रैक्ट 1/2 टीस्पून, सावर क्रीम 1 टेबल स्पून। अब हमने फूड प्रोसेसर में मक्खन डालना है 1 स्टिक, क्रीम चीज डालनी है 2 पैकेट, वनीला एक्सट्रैक्ट डालना है ½ टीस्पून, सावर क्रीम डालनी है 1 टेबल स्पून, शुगर पाउडर डालनी है 1½ कप। अब हमने ये सारी चीजें मिक्स कर देनी है। हमारा कैरेट केक जो है ये रेडी हो चुका है। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर हम इस पे फ्रॉस्टिंग लगाएंगे। केक को हमने डेकोरेट कर दिया है। एक प्लास्टिक का बैग लेकर हमने छोटा सा आगे कट लगाकर इस तरह से इस पर लकीरें लगा दी हैं और मज़ेदार कैरेट केक तैयार है। आप भी बनाइए, खुद भी खाइए, सबको खिलाइए। अल्लाह हाफिज़।